तो क्या हाल है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम है आदिल और आप देख रहे हैं दी ट्रेंडर्स। तो आज एक एप्लीकेशन का रिव्यू करने जा रहे हैं जिसका नाम है एंटी थेफ्ट मोबाइल। ये प्ले स्टोर से आपको आसानी से मिल जाएगी। ये देखिए अभी सर्च बार मैं कर रहा हूँ सर्च, आ जाएगी अभी। ये देखिए जी एंटी थेफ्ट अलार्म आ गया इधर। तीसरी एप्लीकेशन है, तो इसकी पिक्चर्स मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वाकई काम करती है, सिर्फ इसका एक ऑप्शन ही है, बाकी फारग है। मैं कंप्लीट रिव्यू इसका दिखाऊंगा आपको इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दे, चैनल पर नए हैं दी ट्रेंडर को सब्सक्राइब कर दे, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दे। तो ये लोडिंग करने के बाद एड्स आएगी, इसको रिमूव कर दे। तो ये देखिए हमारे पास चार ऑप्शन आ रहे हैं। एक पहला मोशन सेंसर का, तो हम इसको स्टार्ट करेंगे अभी। ये देखिए जी स्टार्ट हो गया। ये पासवर्ड मांगेगा, मैंने पासवर्ड लगाया 1122। फिर एक बार चेक कर लेते हैं इसको, मोशन सेंसर को। तो ये देखिए जी फिर पासवर्ड मांग रहा है, इधर हम लगा देते हैं 1122। तो बैक पर चलते हैं। ये पॉकेट सेंसर, इसकी कमाल की ये ऑप्शन है ये वाला। ये देखिए स्टार्ट के ऊपर सेकंड लेगा, 5 सेकंड, फिर ये स्टार्ट होगा। ये देखिए जी स्टार्ट हो गया है ये सेंसर। ये मैं इसको रख देता हूँ नीचे। ये समझ लें आपका ये पॉकेट में चला गया। उसके बाद ये अगर कोई निकालेगा तो वो अलार्म बज जाएगा, आपको पता चल जाएगा। फिर इसका आपको पासवर्ड लगाना पड़ेगा। वो बंदा जब तक पासवर्ड नहीं देगा ठीक, तब तक कोई भी चीज़ ओपन नहीं होगी। फिर हम चेक करवा देते हैं आपको। ये देखिए जी फिर मैंने नीचे रख दिया है फ़ोन और फिर ऊपर उठाया है, ये देखिए अलार्म बज गया है। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपका फ़ोन निकल गया है अलार्म बजने की सूरत में। पासवर्ड डालेंगे तो ये आगे शो करेगा। उसके बाद ये चार्ज है डिटेक्ट, ये डिटेक्ट करेगा। मैं अभी चार्जिंग लगा के देख लेता हूँ कि ये ऑप्शन काम करता है कि नहीं करता। तो ये देखिए जी मैंने चार्जिंग लगा दी। उसके बाद मैं स्टार्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। ऊपर एक नोटिफिकेशन आई है थोड़ी सी मुझे, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है मेरे ख्याल में। इस एप्लीकेशन में सिर्फ पॉकेट का जो सा सेंसर है वही ठीक है, इसने वर्क नहीं किया। ये बैकग्राउंड पर नहीं चलेगी आपकी। ये बैटरी फुल का नोटिफिकेशन जब चार्जिंग लगाएंगे तब भी ये नहीं देगा बैटरी फुल का ऑप्शन। मैं इसको ट्राई कर लिया, इसकी ये कुछ सेटिंग है। तो फिर मैं आपको चेक करवा देता हूँ ये ऑप्शन पॉकेट सेंसर। ये स्टार्ट के ऊपर हमने क्लिक कर दिया है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दे, चैनल पर नए दी ट्रेंडर को सब्सक्राइब कर दे, साथ ही बेल आइकन को दबा दे। तो मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में।